हेलो गाइस। हाँ जी, नमस्ते। आपका स्वागत है इस शुद्ध चैनल जिसका नाम है एनिमे रेक्स पे। और यहाँ बहुत दिनों बाद हमारा प्रदर्शन होगा यहाँ, क्योंकि बॉयज़, मिस मार्वल, ट्रेलर्स, खिचड़ी, पोहा, जलेबी, समोसे, ये सब मिलके हमको रेक्सप्लेन पे दबोचे हुए थे। तो यहाँ पे बहुत दिनों बाद प्रसारण हुआ और कल से फिर एक्सप्लेन पे ही मुलाकात होगी, क्योंकि अब बॉयज़ आने वाला है। मिस मार्वल का एपिसोड 2 आज ड्रॉप हो जाएगा, ब्रह्मास्त्र का ट्रेलर ड्रॉप हो गया। तो देखिए, हमारे पास बात करने को बहुत कुछ है, तो बिना छोटे चोर बंदर को क्यूट बुलाए, चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, इस मूवी का जो बेस्ट एक्सपीरियंस है सिर्फ और सिर्फ थिएटर में मिलेगा, क्योंकि ये मूवी अतृप्त आनंद देती है। और यहाँ पे ना इतना सब अलग अलग चलता है ना कि आप उसको कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे देखिए, तो इसका बेस्ट एक्सपीरियंस देखो थिएटर में। अपन जो है बहुत गरीब आदमी था और अभी भी गरीब ही है, इसलिए अपन ने डोमिनियन देखी नहीं अभी तक। HD मैन का वेट कर रहे हैं इधर, और यहाँ पे फिर अपन ने इसको मोबाइल पे देखा। पर मैं बोल सकता हूँ हैंड्स ऑफ ये डिज्नी की सबसे बेस्ट प्रिंसेस है यहाँ पे, जो इन्होंने सेटअप करी, बेस्ट एशियन प्रिंसेस। और देखो, ये मूवी ना बाकी जितनी भी मूवी है उन सबसे हटकर बहुत ही नेक्स्ट लेवल जाती है। इसके एक्शन सीक्वेंसेस, इसका एनिमेशन, इसका बैकग्राउंड म्यूजिक, इसके विजुअल्स इतने शानदार है कि आप इसे कॉम्प्रिहेंड करने में थोड़ी देर तो लगा ही दोगे। तो देखो, जब आप इसको देखना शुरू करते हो ना, तो आप जो पहली चीज़ नोटिस करोगे वो होंगे इसकी विजुअल्स, क्योंकि इतने ब्यूटीफुल है कि आप सोच भी नहीं सकते। बिल्कुल रियलिस्टिक लगेंगे, बहुत ज़्यादा ब्राइट, जैसे कि अपन ने ब्रॉली देखी थी उसकी जितने ब्राइट भी नहीं है, और जो DC की पुरानी मूवीज उतने डार्क भी नहीं है। तो इसके विजुअल्स जो है बहुत ही बीच में एकदम लाई करते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से बनाए गए हैं। और सेकेंड जो चीज़ अपन नोटिस करते हैं वो है इसका बैकग्राउंड म्यूजिक। बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत ही एंशिएंट टाइप फील देता है, और मिस मार्वल और मून नाइट जैसी फील हमको आती है इसे सुन के। मैं बोल सकता हूँ कि यार, मैं फिर बार बार बोलूँगा इस वीडियो के अंदर, बुरा मत, पर डिज्नी का जो बेस्ट काम है ना खुद का, वो यही है बस, ठीक है। और यहाँ पे अपन देखते हैं कि इन्होंने यहाँ पे बहुत सारी रिसर्च करी है और एक्सप्लोर किया है कोरिया, जापान और चाइना जैसे कंट्रीज़ के कस्टम्स को बहुत ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लोर किया है। क्योंकि अपन जानते हैं कि ऐसी जगहों पे ड्रैगन्स को एक डेविल नहीं, गॉड का रूप दिया जाता था, उन्हें पूजा जाता था, ठीक है। तो ये जो मूवी है ना, हमें बहुत, इसका जब से बेस्ट एग्जांपल दे दूँ मैं, तो वो होगा एनिमे, जो कि है ड्रैगन बॉल, जिसके अंदर अपन ने एक ड्रैगन देखा एक जिन के रूप में, जो कि था शेनरॉन, जो कि वो ड्रैगन बॉल्स को एक साथ लाने से बनता है। वो समझाता अपने को कि वो उसे पूछते थे, ठीक है। अगली बात करते तो अपन यहाँ पे HTTYD यानी कि हाउ टू ट्रेन योर ड्रैगन अगर आपने देखे होगे, तो कुछ वैसी फील देता है। नॉट एट ऑल सेम, थोड़ी सी बहुत डिफरेंट है स्टोरी, पर जो सीजू और राया का जो मेल है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से दिखाया गया है, जैसे हाउ टू ट्रेन योर ड्रैगन में दिखता है हमको। एक्सेप्ट द डिफरेंस कि हिकअप का जो टूथलेस रहता है वो बात नहीं कर सकता, और राया का जो है मतलब सीजू, वो बात कर सकता है। तो हम आपको ये मूवी कहीं भी बोर नहीं करेगी, इसकी गारंटी मैं ले लेता हूँ। अगर आपको बोर करे तो मेरे को कमेंट्स में आके गाली दे जाना, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं। यहाँ पे मैं देखो पूरा स्पॉइलर फ्री रिव्यू रहेगा मेरा। तो यहाँ पे है ना, अपन थोड़ी ही स्टोरी की बात करते हैं। तो ये एक बहुत ही अलग यूनिवर्स में सेट है, जैसे कि ड्रैगन बॉल का अपना यूनिवर्स है, मार्वल का अपना यूनिवर्स है, DC का अपना यूनिवर्स है, तो डिज्नी के हर यूनिवर्स से ये अलग चलता है। तो इस यूनिवर्स का नाम है कमांड्रा, जो कि एक पूरा ड्रैगन के ऊपर बेस्ड है, इससे पूरा जुड़े हुए हैं, ड्रैगन के शेप में पूरा कॉन्टिनेंट जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे है ना, ड्रैगन्स और ह्यूमंस जो है को एग्जिस्ट करते हैं एक ही जगह पे। और जब ये लोग साथ में रहते हैं ये बहुत खुशहाल रहते हैं, क्योंकि ड्रैगन्स पानी और जो भी उनकी नेसेसिटी रहती है जीने की, वो सब उनकी फुलफिल कर देते हैं ड्रैगन्स। और इसलिए ये लोग बहुत ही पीसफुल रहते हैं, कोई भी ग्रीडी नहीं रहता, किसी को कुछ भी नहीं चाहिए अपनी ज़िंदगी से, सब खुश अपने मज़े में जी रहे हैं, ठीक है। उसके बाद होती है ड्रून्स की एंट्री, जो कि पूरा जो उनका जो को एग्जिस्टेंस उसको तबाह करके रख देती है। ड्रून्स क्या होते हैं उस पर बात कर लेते हैं। तो ड्रून्स कुछ
ईगो और अपने हेट्रेड से बने हुए जीव हैं, जो किसी को भी अगर छू ले और उसके अंदर से गुजर जाए तो उसकी सोल ले लेते हैं और उसे पूरी तरीके से स्टोन का बना देते हैं, जैसे मेड्यूसा टाइप कुछ रहता है। और उसके बाद जब वो रहते हैं तो इस टाइप के शेप में अपना हाथ और आंखें से बंद करके रह जाते हैं। फिर यहाँ पे अपन देखते हैं कि ड्रोन्स बहुत सारे ड्रैगन्स के ऊपर कंट्रोल कर लेते हैं और बहुत सारे इंसानों पे कंट्रोल कर लेते हैं। तब जाके सीजू नाम का एक ड्रैगन जो रहता है वो अपनी पूरी शक्ति को एक बॉल का रूप देता है, जिसकी मदद से वो पूरी जो दुनिया है उसके अंदर से ड्रोन्स को हटा के रख देता है या लॉकअप करके रख देता है। जैसी अगर वो बॉल टूटी तो ड्रोन्स वापस बाहर आ जाएंगे और सबको तबाह कर देंगे। पर इसमें एक कैच है, जब सीजू ये करता है तो ड्रैगन्स उसके अंदर से वापस पत्थर से नॉर्मल नहीं बनते, सिर्फ इंसान बन पाते हैं। और यहाँ पे इतना अच्छा मोमेंट था कि लोग वापस से साथ में आते हैं, ड्रैगन्स के जो सैक्रिफाइस दिया था सीजू ने उसे देख के वो साथ मिल जाते, फिर से एक साथ एकजुट हो जाते। पर यहाँ पे ह्यूमन ग्रीड आ जाता है और वो कहते हैं कि जो सबसे पावरफुल थिंग है अब यूनिवर्स के अंदर, क्योंकि ड्रैगन्स तो रहे नहीं, तो उनका जो आखिरी अंश है वो सबसे पावरफुल मैजिक है, ठीक। तो उसको कौन हथियाएगा? तो यहाँ पे पूरा कमांडर अब बट जाता है अलग अलग पार्ट में, जिनके नाम मैं बता दूँ तो होंगे टैलन, जिसको मतलब जो चोरी वोरी करते हैं और पर्पल कलर के कपड़े पहनते हैं और बिल्कुल चोर बाजार टाइप एरिया रहता है इनका। फिर फैन जो कि असासिन और कैट से रहता है, बड़ी बिल्लियाँ। और फिर अपन देखते हैं हार्ट, जहाँ की राया है चीफ की बेटी यानी कि प्रिंसेस राया, ठीक है। चीफ बेंजर रहता है इनका। फिर यहाँ टेल देखते हैं अपन, जो कि डेजर्ट्स के मर्सिनरी रहते हैं, मतलब छुप के वार करते हैं। और फिर अपन देखते हैं यहाँ स्पाइन, जो कि लार्ज मतलब बड़े बड़े मतलब थॉर के नॉर्थ माइथोलॉजी उस टाइप में बड़े बड़े लोग रहते हैं, जायंट थोड़े से उस टाइप के वॉरियर्स आप मान लो इन्हें, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होता है कि सिर्फ हार्ट की जगह पे वो ड्रैगन जो रहता है सीजू, वो वहाँ पे वही बॉल बना था, वहीं पे उसे रख देता है, तो हार्ट के पास रहता है वो। तो हार्ट का जो चीफ है, चीफ बेंजर, वो चाहता है कि सब वापस साथ मिले, पर लोग ऐसा नहीं चाहते। वो सिर्फ उस ड्रैगन के हथियार को ऐसे हथियार यूज करना चाहते हैं उसे। तो यहाँ पे बेंजर क्या कोशिश करता है कि सबको वापस एक साथ लाने की कोशिश करता है, एक फैमिली डिनर टाइप की, सब बात करें, सब एक दूसरे को समझे, इसके लिए बुलाता है। पर यहाँ बहुत बड़ा धोखा हो जाता है। फैंग के जो लोग हैं बहुत ही टेढ़े हैं, उनका दिमाग बिल्कुल टेढ़ा चलता है। और यहाँ पे फिर अपन देखते हैं कि फैंग की जो चीफ रहती है उनकी बेटी, जिसका नाम है नमारी, वो भी एक नंबर की लसन है। पहले दोस्ती करती है, गिफ्ट देती है, उल्टे सीधे काम करती है सीजू का, मतलब उसको चस्का लगा देती है, उसके बाद पीछे से लात मार देती है लिटरली। राया जब नमारी को ड्रैगन वाला बॉल दिखाती है तो नमारी उसको पीठ पर लात मार देती है और उल्टे सीधे बोल के चले जाती है वहां से। और उसके बाद लोग उसे छीना झपटी करते हैं और उसके बाद वो बॉल 4 हिस्सों में टूट जाती है, जिसकी वजह से ड्रोन्स वापस आ जाते हैं और हर ट्राइब के पास एक एक अपना अपना छोटा छोटा स्टोन आ जाता है। इसके बाद टाइम शिफ्ट होता है, बहुत आगे की स्टोरी दिखाते हैं, जिसके अंदर एक टुक टुक नाम का भी एक जीव रहता है, जो कि बहुत ही क्यूट लगता है, अपना मत मस्त था वो। इतनी सी चीज़ वो कितनी बड़ी हो जाती है, आप मेरी हाइट से भी ज़्यादा हो जाती है। मेरी हाइट है 6'3", तो भी बहुत बड़ा हो जाता है वो, और एकदम मस्त लगता है। ऐसे रोल वोल होता है, उसके ऊपर एकदम बैग लगा के रखते हैं जिसके ऊपर वो बैठती है। तो अब दोनों साथ में जा रहे हैं और स्पेशल मेंशन करूँ भाई, राया की जो स्वॉर्ड है ना, तो वो एक नंबर थी, एक नंबर। मतलब तुमने देखा होगा ना थॉर अभी लव एंड थंडर के ट्रेलर के अंदर अपन ने देखा कि म्योनिर के पीसेस अलग अलग हो जाते हैं, थोड़ा थोड़ा उसी टाइप का कि इसके पीस थोड़े अलग अलग कटते हैं, उसके बाद वापस आके एक साथ जुड़ जाते हैं, पर इन अ वायर टाइप की, उसके अंदर कोई मैजिक वगैरह नहीं रहता, ठीक है। तो वो भी बहुत ही अच्छा वेपन था, फिर देखने में तो मज़ा आया बहुत। और जिस तरीके से राया ने उसका यूज़ किया वो भी बहुत ही एपिक था। और यहाँ पे फिर राया क्या करती है, सीजू को ढूंढना शुरू करती है, फैंग से स्क्रोल चुरा के वो सीजू को दूसरे रिवर एरियाज में ढूंढना शुरू करती है। और मूवी के मतलब तुम 10 मिनट 15 मिनट के अंदर उसे सीजू मिल जाता है, जिसके बाद वो स्टोन्स इकट्ठा करना शुरू करते हैं, ताकि उन सबको इकट्ठा करके सीजू उसको यूज़ करेगा, सारे ड्रोन्स को गायब कर देगा, जिससे सारे कमारी वापस आ जाएंगे और शायद तक ड्रैगन्स भी आ जाए, ऐसा वो स्पेक्यूलेट कर रहे हैं यहाँ पे। तो सारे ड्रैगन्स की अलग अलग पावर रहती है और सीजू की रहती है बहुत अच्छी स्विमिंग, बहुत ही अच्छी पावर है, मैं कुछ बोल नहीं रहा, ठीक है।
तो इसका तो बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करती है इस चीज़ को। और बाकी जो भी धीरे धीरे वो स्टोन से इकट्ठा करते हैं, उसके बाद अलग अलग पावर्स आती है, जैसे फॉग की पावर, रेन की पावर, रेन ड्रॉप्स को टीयर करके उनके ऊपर से चलने की पावर, और भी अलग अलग जैसे कि शाइनिंग की पावर, वो सब पावर्स उससे मिलती है। तो और धीरे धीरे वो सारी इकट्ठा करना शुरू करते हैं। और यहाँ पे फिर अपन देखते हैं कि राया जो है अब किसी पे ट्रस्ट नहीं करना चाहती, जो कि उसके फादर चाहते थे कि वो करे, पर यहाँ नमारी ने उसको जो धोखा दिया, उसके बाद वो सोचती है कि इस दुनिया में सब ग्रीडी हैं, सबको कुछ ना कुछ चाहिए। और उसके बाद जब वो धीरे धीरे देखते हैं तो चीज़ू भी समझता है कि वर्ल्ड बहुत तरीके से ब्रोक हो चुका है। ब्रोकन वर्ल्ड मतलब सब चोरी चकाटी और मारा धाड़ी और ये सब काम में पूरे मिल चुके हैं अब, ठीक है। खासकर टैलेंट के जो लोग थे उनका तो बहुत ज़्यादा ही अलग सीन था। देखोगे मूवी तुमको मज़ा आ जाएगा। और उसके बाद भी वो होप गिव अप नहीं कर रही है, वो लोग को कह रही है अगर सबके पास जो चाहिए उनको होगा तो वो ऐसा करेंगे नहीं, सब मिलजुल के रहेंगे। और ये चीज़ उसके आगे जाके सही भी होती है। और ये मूवी देखो, मैं ज़्यादा स्टोरी रिवील नहीं करना चाहता। और इसका जो पूरा जो ओवरऑल स्टोरी है सिर्फ ट्रस्ट के ऊपर और एक दूसरे के अंदर बिलीव के ऊपर रखा है। और ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। नमारी को और राया की जो फ्रेंडशिप पहले से और बाद में यूनाइट होती है वो भी बहुत अच्छी है देखने में। मैं तो भाई 100% मेरी तरफ से है कि तुम जाके देखो, इट्स वेरी ब्यूटीफुल मूवी, ठीक है। इसकी जो एक्शन सीक्वेंसेस है उनके बारे में बात कर ले तो ये बहुत ही एपिक है। जहाँ राया एक टाइप से सुपरमैन है कि अपने आप को होल्ड बैक करके रखती है ताकि अपने फ्रेंड्स को बचा के रखे। और उसके बाद जब फ्रेंड्स एकदम मरने की हालत में आ जाते हैं और जब सीजू मरने की हालत में होता है तो जिस तरीके से राया और नमारी की फाइट होती है ना एंड सीक्वेंस में, वो देख के बस उतना देख के तुमको बहुत बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। और यहाँ अपन एनिमेशन की बात करें तो एनिमेशन बहुत ही रियलिस्टिक है। और एक अलग चीज़ देखने को मिली कि इसके अंदर जो भी कास्ट वगैरह थी वो सारी फीमेल ओरिएंटेड थी और बहुत ही कम मेल ओरिएंटेड कैरेक्टर्स थे मूवी के अंदर, जैसे कि अपना स्पाइन के राजा थे और उसके बाद हार्ट के जो चीफ थे वो, और बस ऐसी बहुत कम थे। तो मतलब पूरी फीमेल ओरिएंटेड ही थी ज़्यादातर मूवी। और उसके अंदर भी मतलब जो पीछे जो जिन लोगों ने काम किया इसके पीछे एनिमेशन के अंदर वो सब भी। और ख़ास चीज़ ये लगी कि है ना, जब मैं उसकी कास्ट देख रहा था जैसे जैसे स्क्रॉल हो रहा था उसके अंदर मैंने एक नाम देखा अवनीत कौर। तो वो भी मैंने सर्च करा तो एक एक्ट्रेस अपनी इंडिया की, और ऐसी 2-3 नाम मुझे और मिले। अब मुझे सारे के सारे मैं याद नहीं रख सकता यहाँ पे। अगली बार देखते हैं यहाँ पे स्टोरी लाइन जो इन्होंने अदर वर्ल्डली रखी है, मीनिंगफुल, ट्रस्ट के ऊपर बेस्ड, वो बहुत ही सुंदर है और देखने में आपको बहुत मज़ा आएगा। इसका बैकग्राउंड म्यूजिक मैंने पहले ही कहती है बहुत बहुत ब्यूटीफुल है। और जो जिस तरीके से उन्होंने इमोशंस को डिस्प्ले किया है हमारे सामने वो भी बहुत बेहतरीन है, ठीक है। देखो मैं इतना ही कहना चाहूँगा आखिर में कि भाई ये इट्स 100% वॉच। मैं इसे पहले भी देख चुका था और मैं सोच रहा था कि अभी थोड़े दिन रुक जाते हैं, बाद में वीडियो बनाएंगे। पर जैसे ही मेरे को याद आया कि भाई ये मूवी थी तो मैंने लगा कि भाई सबसे पहले इस पर बनाओ। ये बहुत ही शानदार है। और देखो जल्दी मिलते हैं अपन ब्रह्मास्त्र की ट्रेलर ब्रेकडाउन यानी एक्सप्लेन पे। इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो भाई। कॉमेडी रेक्स पे 17-18 व्यूज चलेगा, तुमने सब्सक्राइब नहीं किया, सारे चैनल्स को सब्सक्राइब करो। जल्दी मिलते हैं, बाय।